एक डिस्क है और ये इसका चार्जर है और ये इसके मोटर है। तो हम इसको प्लग में लगा कर देखते हैं। तो इसमें तभी इसमें सायरन की आवाज़ सुनाई देती है। इनमें दोनों डिस्कों में समान आकार के छिद्र बने हुए हैं। आइए हम इसको प्लग में लगाकर सायरन की आवाज़ सुनते हैं। जैसे कि आपने देखा, इसको प्लग में लगाने के कारण इसमें हवा का प्रभाव से सायरन की आवाज़ सुनाई देती है।